सो हेलो गाइस, आज मैं आपको एक रेसिपी बताने वाला हूँ क्योंकि मेरे पापा को मटर चिप्स खाना है। मैंने पहले भी ट्राई करा था। आपको क्या करना है, कोई से भी चिप्स ले लो 3-4 टाइप के, कुरकुरे भी ले लो, कुछ भी ले लो, मिक्स कर लो। मेरे पास ये रखा हुआ, मैंने एक ही पैकेट लिए की है। नान चिप्स है, 10 तंदूरी बेक्ड है। और ये ऐसे बारीक प्याज इसमें काट सकते हो या फिर आप चाकू से काट सकते हो। देखो मैंने इतना काट लिया। और ये है वो वाले चिप्स। ओके, तो आपको क्या करना है, ये लेना है, इसमें डाल देना सारे प्याज बारीक कटे हुए। और आपको करना है, जो नींबू है उसको पूरा स्क्वीज कर देना है और इसको मिक्स कर देना है। जैसे ये देखो, अब आपका रेडी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब शेयर लाइक कमेंट मी। और गाइस ये पापा से मैं पूछ कर रहा हूँ, पापा कह रहे हैं बहुत टेस्टी है, आप भी ट्राई करना प्लीज़। बाय।